क्राइम रिपोर्टर्स न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं निशा सरोज। आई नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर। करनाल एक तरफ नगर निगम के अधिकारी शहर को स्मार्ट बनाने के दावे करती नहीं थकती, वहीं आज तक निगम कुत्तों का समाधान नहीं कर पाई। अब आलम ये है कि कुत्तों का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है। कम से कम रोजाना 10 से 15 लोग कुत्तों को काटने से घायल हो रहे हैं। कुत्ते बच्चों से लेकर महिलाओं व बुजुर्गों को निशाना बना रहे हैं। इससे भी गंभीर बात ये है कि नागरिक अस्पताल में पिछले 12 दिन से एंटी रेबीज इंजेक्शन ही नहीं है। गलियों से गुजरते हैं तो टांग पकड़ लेते हैं। वही शहर वासियों का कहना है कि कुत्तों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। गलियों में कुत्ते बैठे रहते हैं, जब उनके पास से गुजरते हैं तो कुत्ते टांग पकड़ लेते हैं और काट लेते हैं। ज्यादातर कुत्ते स्कूल आते जाते समय बच्चों को काटते हैं। उन्होंने कई नगर निगम में शिकायतें भी की थी कि वह कुत्तों की इस समस्या से निजात दिलाए, लेकिन नगर निगम की ओर से कोई आश्वासन नहीं मिल रहा। रेबीज इंजेक्शन पूरे हरियाणा में HMSCL कॉरपोरेशन है, हमारा जो मेडिकल सर्विसेज कॉरपोरेशन है स्टेट लेवल पे, उन द्वारा सप्लाई ऑर्डर किए जाते हैं और वो सप्लाई ऑर्डर वेयर हाउसेज को सप्लाई आती है। तो ये पूरे वेयर हाउसेज हरियाणा में जो 7 वेयर हाउसेज हैं जो हेल्थ डिपार्टमेंट के तहत, उनमें एक वेयर हाउस 3 डिस्ट्रिक्ट कैटर करता है। तो उसके तहत सभी जगह सप्लाई अभी कहीं नहीं आ रही है। मैन्युफैक्चरिंग लेवल से ऑर्डर किए हुए हैं, उनके सैंपल जो ही आएंगे वेयर हाउस में आ जाएंगे, टेस्टिंग होके हम शुरू कर देते हैं। तब तक यदि कोई शॉर्टेज आती है तो हम हर वेयर हाउस के कांटेक्ट में रहते हैं। अब अम्बाला वेयर हाउस है, हमारे को 200 इंजेक्शन डिस्ट्रिक्ट करनाल के लिए, 200 पानीपत के लिए, 200 कुरुक्षेत्र के लिए आज शाम तक पहुंचने के लिए बात हो गई है। आज दोपहर या शाम तक हमारे पास इंजेक्शन वेयर हाउस में आ जाएगा और कल से जो 200 इंजेक्शन है वो सबको बेनिफिशियरीज को मिलने शुरू हो जाए। तो हम जनता को प्राइवेट में ज्यादा पैसे प्राइवेट इंजेक्शंस के बारे में अभी थोड़ा सा सरकार की गाइडलाइन के अनुसार कॉस्ट फैक्टर भी है और उनका सप्लाई प्राइवेट इंजेक्शन प्राइवेट हर दुकान पे इंजेक्शन मिलता भी नहीं है और जहाँ पे ये इंजेक्शन आ रहे हैं उनकी कॉस्ट काफी ज्यादा है। जो यहाँ पे सरकारी अस्पताल में हम 100 रुपये फीस लेके इंजेक्शन लगता है, उसकी कॉस्ट बाकी सरकार कॉस्ट अपने लेवल पे वहन करती है। तो जल्दी अवेलेबल हो जाएंगे? जल्दी हमारी डिमांड जो है हर महीने हर एज एंड व्हेन जब हमारे पास खत्म हो जाते हैं हम ऊपर भेजते रहते हैं। ये सप्लाई ऑर्डर हुआ है कंपनियों को, मैन्युफैक्चरिंग होके जितनी जल्दी आ जाएंगे हम अपना रिमाइंडर 15 दिन में भी भेजते हैं। और जब भी हमारे को इधर उधर से कोई अरेंजमेंट और शॉर्ट हो जाता है या अरेंजमेंट हो जाता है तब भी हम एक लेटर डाल के डिमांड अपनी भेजते रहते हैं। तो आप देखते रहो कि गाड़ियों के पीछे भागेंगे और लोगों को काटते हैं। जगह जगह इतनी गंदगी करके रखते हैं, सरकार का कोई इनके प्रति कोई ध्यान ही नहीं है। ध्यान देना चाहिए। बच्चों को काट देते हैं। अभी कल ही यहाँ पे एक एक्टिवा को लेके जा रहा था एक छोटा लड़का, उसको कुत्ते ने एकदम झपटा उससे उसके एक्टिवा भी टूटी। ध्यान देना चाहिए, सरकार ध्यान देती नहीं है और मल्टियों पे लगे पड़े हैं काम धंधे पे। काम धंधे भी नहीं है साले, ये भी तो नहीं करते। बहुत ही दिक्कत आती है यहाँ पे, जो भी निकलता है और कुत्ते ये उसको भागते हैं, दौड़ते हैं, काटते हैं, बहुत दिक्कत आती है। CM सिटी में इतना दिक्कत आ रही है बहुत ज्यादा, कुत्ते की तादाद बढ़ती जा रही है। इधर भी आप देखो, इधर भी देखो, कुत्ते बढ़ते हैं। 4 बच्चे दिए, इसने 6 बच्चे दिए। अस्पताल में इंजेक्शन नहीं है, बहुत दिक्कत आती है। करनाल से साहिल गिरधर की एक रिपोर्ट।